एम्बुलेंस वर्सेस थार। मैं हूँ एम्बुलेंस और मैं हूँ थार। जो एम्बुलेंस में बैठना चाहते हैं वो लाइक करेंगे और जो थार में बैठना चाहते हैं वो सब्सक्राइब एंड फॉलो करेंगे। चलो देखते हैं कौन जीतता है। लेट्स गो। मैं रोगियों या क्षतिग्रस्त लोगों को किसी स्थान से हॉस्पिटल, हेल्थ सेंटर या ट्रीटमेंट सेंटर तक पहुँचाने का काम करता हूँ और मेरा तो कोई फिक्स नहीं है। मैं किसी को भी पहुँचा और ला देता हूँ। मैं 120 किलोमीटर प्रति घंटे का स्पीड देता हूँ और तू? मैं तो 155 किलोमीटर प्रति घंटे का स्पीड देता हूँ। मेरे अंदर स्ट्रेचर, डिफिब्रिलेटर, स्पाइन बोर्ड, ऑक्सीजन मास्क, सर्वाइकल कलर, स्प्लिंट्स, बैंडेज, तरह तरह की दवाइयाँ और अंतःशिरा भी मौजूद रहता है। और मेरे अंदर तो चिकित्सा का व्यवस्था ही उपलब्ध नहीं है। वैसे आप एम्बुलेंस में बैठना चाहते हैं या थार में? कमेंट में बता सकते हैं।